दोस्तों, रमुआ मिनिया रोमांस करते हुए जा रहे थे और रास्ते में रजुआ दुकान पर रुपये गिन रहा था और बैठते हुए जाता दुकान के पास और रमुआ ठेला की पहिया खोलने लगती और मिनिया रजुआ को किश देती और राजुआ रुपए छोड़कर ठेला पर चढ़ता और मिनिया का हाथ चूमने लगता और तब तक रमुआ पहिया खोल देता और तीनों गिर जाते। तो रमुआ मिनिया बैग उठाकर भाग जाते और रजुआ दोनों को पकड़ने के लिए दौड़ता और आगे मंगरुआ कलर बेच रहा था और रमुआ मंगरुआ को तालाब में फेंक देता। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।